अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों एक नई ज़बरदस्त वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमने पिछली वीडियो में नादरा जॉब्स के अनाउंसमेंट के बारे में बात की थी, उसके एडवर्टाइजमेंट को हमने तफसील से देखा था। दोस्तों ये जॉब्स मल्टीपल रीजन्स के लिए अनाउंस की गई हैं, जिनमें सरगोदा, लाहौर, कोयटा, पेशावर और मुल्तान रीजन शामिल हैं। तकरीबन पाकिस्तान के तमाम इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त मौका है। सिर्फ इंटरमीडिएट एजुकेशन दरकार है। इसके अलावा अगर आपको हायर क्वालिफिकेशन भी रखते हैं तो आप इसके लिए प्रेफरेंस के हामिल हो सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम सैंपल टेस्ट के बारे में बात करेंगे जो नादरा की तरफ से अपलोड किया गया है उनकी वेबसाइट पर। बहुत से दोस्त पूछ रहे थे कि टेस्ट किस तरह का होगा, कौन कौन से क्वेश्चन होंगे, किस टाइप के क्वेश्चन होंगे। अपने व्यूअर्स की भरपूर फरमाइश पर हमने ये वीडियो बनाने का फैसला किया। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा तो उसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा, आपने वहां से लाजमी उस वीडियो को देख लेना है ताकि आपको जॉब की मुकम्मल अपडेट मिल सके। इसके अलावा आपको तमाम एडवर्टाइजमेंट और सैंपल टेस्ट हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप बआसानी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ दोस्तों नादरा पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा है जिसने जूनियर एग्जीक्यूटिव की जॉब्स अनाउंस की हैं। मल्टीपल जॉब्स अनाउंस हैं, तो आपने अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना और इसको लाजमी ही अवेल करना है। दोस्तों सबसे पहले इसके लिए टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। इसमें आपको एक पैराग्राफ डिस्प्ले किया जाएगा कंप्यूटर की स्क्रीन पर, जिसको आपने मखसूस टाइम में अटेम्प्ट करना होगा। और याद रहे कि आपने प्रैक्टिस करके जानी है, क्योंकि प्रैक्टिस से ही इंसान बेहतर से बेहतर कर सकता है। आपने एरर बिल्कुल नहीं करने, क्योंकि इससे आपकी नेगेटिव मार्किंग भी हो सकती है और आप फेल भी हो सकते हैं। तो टाइपिंग टेस्ट लाजमी है। इसके लिए आपकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए और आप एरर फ्री टाइपिंग विद एक्यूरेसी कर सकें। इसके बाद दोस्तों इंटेलिजेंस क्वेश्चन यानी आईक्यू का टेस्ट लिया जाएगा। इसमें आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए जाएंगे जिनमें से आपको करेक्ट आंसर को सिलेक्ट करना होगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इंटेलिजेंस पोर्शन की तैयारी अच्छी से करनी है, क्योंकि यही एक इम्पोर्टेंट पोर्शन है जिसमें बहुत से दोस्तों को मुश्किल पैदा होती है। तो इसकी तैयारी आपने अच्छे से करनी है ताकि आपको किसी भी तरह की मुश्किल पेश ना आए। इसके अलावा दोस्तों जनरल नॉलेज का पोर्शन होगा जिसमें पाकिस्तान स्टडीज, इस्लामिक स्टडीज़ और इसके अलावा वर्ल्ड के फेमस इश्यूज और करंट इश्यूज के बारे में जनरल नॉलेज क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपने जनरल नॉलेज को भी अच्छे तरह से तैयार कर लेना है। इसके अलावा दोस्तों एरर चेकिंग पोर्शन होगा इसमें भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें नेक्स्ट पोर्शन की, तो इंग्लिश का पोर्शन होगा जिसमें इंग्लिश ग्रामर, सिनोनिम, एंटोनिम वगैरह और करेक्ट यूज ऑफ सेंटेंसेस के क्वेश्चन आएंगे। तो आपने इंग्लिश पोर्शन की भी अच्छी तरह से तैयारी कर लेनी है। इसके अलावा जनरल साइंस का पोर्शन होगा, इसमें भी आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो दोस्तों आसान सा टेस्ट होगा, तो आपने इसकी टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी और इसकी तैयारी अच्छी से कर लेनी है। फिर भी इसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन फ्राहम की जाएगी। उम्मीद है ये आपको वीडियो पसंद ही होगी। इसको लाइक और शेयर करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।